अक्सर आपने कंस्ट्रक्शन साइट पर इन हरे रंग के कपड़े को तो जरूर देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इन जगहों पर हमेशा हरे कपड़े का यूज क्यों होता है? आइए जानते हैं। इमारत बनने के चलते इन जगहों पर भारी मात्रा में धूल और सीमेंट उड़ते हैं, जिससे आसपास के लोगों को बड़ी मुसीबत हो जाती है। इसीलिए इन जगहों पर कपड़े का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन हमेशा हरा रंग का कपड़ा ही क्यों? दरअसल हरा रंग दूर से ही अच्छे से दिखाई देता है और हरा रंग रात में थोड़ी सी लाइट में भी रिफ्लेक्ट हो जाता है। इसी वजह से इन जगहों पर हरे रंग का कपड़ा यूज किया जाता है। ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।